अच्छा जी, दालचीनी का हमारा टॉपिक शुरू है। तो दालचीनी के साथ जिन बीमारियों का इलाज कर सकते हैं वो मैं सब आप दोस्तों के सामने रखूँगा। तो दालचीनी के साथ सबसे पहले तो खांसी और दमा। दमा आजकल के टाइम में ये मौसम ठंडा शुरू हो रहा है, इसमें दमे वाले मरीज़ बहुत तंग होते हैं। तो उनके लिए जो खांसी और दमे की वजह से परेशान है वो अपना इलाज दालचीनी के साथ कर सकते हैं। करना ये है कि दालचीनी को पीस लेना है, पाउडर बना लेना है और इसमें थोड़ा सा शहद कि ये चटनी टाइप बन जाए। तो सिर्फ आधी चम्मच एक टाइम रात को सोते वक्त इसको चाट के सो जाना है। ऊपर से कुछ नहीं खाना पीना है। तो इंशाल्लाह आपके चंद दिन की खुराक के साथ आपकी अगर खांसी है वो भी कवर हो जाएगी, अगर दमे का मसला है वो भी ऐसा ऐसा ठीक होना शुरू हो जाएगा।